नमस्कार दोस्तों, स्वस्थ जीवन मंत्र चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, खांसी सूखी हो या कफ वाली, दोनों खांसी में कारगर और सटीक परिणाम देने वाला एक देशी और आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खा जो आप घर पे आसानी से कर सकते हैं, और ऐसा नुस्खा जो केवल 2 से 3 दिन में ही खांसी में काफ़ी बढ़िया परिणाम देता है। दोस्तों, खांसी में कभी ज़्यादा समय शरीर में रहने से हमारे फेफड़े कमज़ोर हो जाते हैं और कई सारी समस्याएं पैदा करती है। इसलिए खांसी का देसी उपचार करके इसको जड़ से दूर कर देना चाहिए। दोस्तों, बार बार खांसने से हमारी रात की नींद भी खराब होती है, और नींद जब पूरी ना हो तो भी शरीर में कई सारी समस्याएं पैदा होती है। तो दोस्तों, खांसी का आज जो देशी और घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ वो आप ध्यान से सुनिए और इस नुस्खे को आजमाइए। 3 से 4 दिन में ही खांसी को अलविदा कीजिए। इसमें क्या करना है, 1 चम्मच प्याज का रस लीजिए, प्याज को कद्दूकस करके इसका रस निकालिए। उसके अंदर 1 चम्मच देशी शहद मिलाइए। शहद शुद्ध होना काफ़ी आवश्यक है इस उपचार में। शहद अगर शुद्ध होगा तो आपको बढ़िया परिणाम मिलेगा केवल 2 ही दिन में। दोस्तों, 1 चम्मच प्याज का रस और 1 चम्मच शहद दोनों को बराबर मिलाइए, और इस सर्दी की ऋतु में 3 टाइम इसका सेवन कीजिए। और साथ ही रात को सोने से पहले 2 लौंग लीजिए और लौंग को मुंह में रख दीजिए और सो जाइए। लौंग का रस मुंह में उतरने से दोस्तों खांसी है वो बहुत ही जल्द दूर हो जाएगी। खांसी चाहे सूखी हो या कफ वाली, दोनों खांसी में यह बहुत ही कारगर परिणाम देने वाला नुस्खा है। और यह नुस्खा घरेलू और आयुर्वेदिक है जो आप घर पे आसानी से कर सकते हैं और खांसी को दूर भगा सकते हैं। तो जिन लोगों को खांसी, खास तौर पर इस सर्दी की ऋतु में खांसी की समस्याएं रहती है, तो उनके लिए ये नुस्खा रामबाण है। केवल 2 से 3 दिन में ही खांसी को दूर कर देता है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का इलाज। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।